ये हमने कर दिया सेटअप चेंज बड़े वाले को ऊपर और बजीज का कर दिया सबसे नीचे। मटकियों पर लगा दिया वॉलपेपर, जैसे हमारी वॉल पे लगा हुआ ना वॉलपेपर, इसमें थोड़ा सा हमारे पास पीस रह गया था। खोल के दिखाता हूँ, देखो अब देखो मटकियों में मैंने ऊपर वॉलपेपर लगवा दिया और ये इनके बेबीज छोटे छोटे और ये इनके माँ बाप और दोनों मटकियों पे वॉलपेपर लगा दिया। सोच रहा हूँ एक पेड़ और लेके आओ। ऊपर कर दिया अलेक्जेंडर को और नीचे कर दिया बजीज का, क्योंकि इनको स्पेस ज़्यादा चाहिए, बच्चे भी बड़े होंगे तो उड़ेंगे वो। और पीछे एक लाइट लगा दी छोटी सी, रात में अच्छा वो रहेगा, कोई दाना चेंज करना हो खिलाना तो लाइट खोलती है।